Hello, namaskar, and a very good afternoon to all the viewers watching NCRT's live interactive session. This is Simran Singh, and you have all connected with us through eVidya channel number 9. And besides this, viewers, we have so many different mediums through which you all can connect with us, and you can also participate in our live sessions by raising your queries, your questions in the comment section of our YouTube channel. That is NCRT official. And next up, we have our session of mathematics for all class 9 students. And the topic that we are going to discuss today, it is not very new to you because it's part 3rd of polynomials. This means that we have already conducted 2 previous programs on this particular topic. If you haven't watched the live sessions for any reason, then you can always log into NCRT official to watch the recorded videos. And viewers providing us more insights into the conversation, we are also joined with an expert through online modality. I will be introducing you to her, but before that, here is an important piece of announcement for all of you. We are proud of the fact that India assumed the G20 presidency and will convene the G20 Leaders Summit for the first time in the country in this year, that's 2023. The nation is deeply committed to democracy and multilateralism. India's G20 presidency is a watershed moment in her history, as it seeks to play a very important role by finding global pragmatic solutions for the well-being of everyone, and in doing so, manifesting the true spirit of Vasudhaiv Kutumbakam, or should I say, the world is one family. So let's get back to our conversation of mathematics, and let me introduce you to Mrs. Beena Prakash, ma'am. Namaskar, ma'am. Namaste. Good evening to all my learners. Good evening, we welcome you. She is senior PGT mathematics serving at Campion School from Bhopal. And viewers, you know the different mediums through which you all can connect with us. One of them is our contact number. It is flashing on your screens. It is 8800440559. And the specific mail ID through which all class 9th students can reach out to us is dth.class9@ciet.nic.in. So, Beena ma'am, in the first place, I'll request you to just recapitulate what we have discussed so far, and then we'll be proceeding towards part 3rd of polynomials. Fine. Now, till last class, what we discussed is what are polynomials, how we represent a polynomials, and then finally, we were finding the values of a polynomial for particular values of x. Like if this polynomial, this particular polynomial is in x, so what I have written below is p of 0. That means we are finding the value of this polynomial when the value of x is 0. So let's find out the value of, so today onwards what we'll do is just find out the values of the variables. For particular values of the variables, we'll find out the value of the polynomial and get one result. One very important result will be discussed today, fine? So what we see here is we'll find the value of this polynomial when x is equal to 0. Let's put the value of x as 0, and what you see? X cube, 0 cube will be 0 minus 4 times a 0. So final value that you get is a 0, isn't it? Yes. Likewise, p of 2. Put the value of x as 2 in it. So what we have? 2 cube. 2 cube's value is 8. And this is 4 times 2. 4 times 2 is 8. So what do we have finally for simplification? It is 8 minus 8, and that gives you a 0. Likewise, when you put x as minus 2, let's see what we get. Minus 2 cube. Cube of minus 2 will be minus 8. And then x is minus 2 will come out, this expression will come out to be plus 8. So what is this again? This value will also come out to be 0. Now let's go for the value of x as 1 in it. So when x is 1, we find it is 1 minus 4, that comes out to be minus 3. This is already done. X is 3, let's go for x as 3, what we get? 27 minus 12. So that comes out to be 15. So what we find in it? We find that certain values of x reduces the polynomial's value to 0. Whereas some other values of x does not reduce the value of the polynomial to 0. That is, this value is not a 0. This is not a 0. Only this expression, that is, this value is 0, this is 0. For x equal to minus 2, we have the value of the polynomial 0. Let me take another example to explain it. For example, this, we find that this is a polynomial which is written as
x minus is another way of writing a polynomial. That is x minus 2 and x plus 3. So we have expressed in terms of factors. It's a multiplication, no sign between the two expressions means it's factored. So we have written this polynomial in the factor form. It is x minus 2, x plus 3. So degree of this polynomial, degree of the first expression is 1, degree of the second expression is 1. So total degree of this polynomial will be 2. So this is a polynomial with degree 2, which has been expressed in, that is you have made it in the factor, that is when you multiply the two, you get the standard form. Let's see what will the standard form be, that is the way we are used to get this. This is x is multiplied by x gives us x squared. Then we have of x multiplied by 3 plus 3 will come out to be 3x. Then minus 2 multiplied to x will come out to be minus 2x. And finally, minus 2 is multiplied to 3 will come out to be 6. So what we find is this expression is equivalent to x squared plus x minus 6. Haven't we written in the standard form x squared minus plus? This is the standard form we were discussing. So we have the other form of expressing, that is you can even express the polynomial in the form of factors. Now for this polynomial, just see the value of x as 2. When you put x as 2, what do we read this expression? Let us read this factors. When you put x as 2, don't you have this 2 minus 2 as 0? So won't the value of this polynomial at x equal to 0 will reduce to 2, a 0? Likewise, when you put x equal to minus 3, it is this factor, that is x minus x plus 3, the value of this x factor, x plus 3 will reduce to 0. So hence the product of the two will also be 0. Next, p of 0. P of 0 will be, when x is 0, this will be just minus 2, 0. It will be only 3. So the total product will come out to be minus 6. Now, p of minus 2, when you put p of minus 2, we find that the value of the expression is, the value of the expression, this expression will come out to be minus 4, and minus 4 with minus, this is minus 2 plus 3 will come out to be 1. So the value of the whole thing is minus 4. Again, what is that we observe? Yaha mein kya dikh raha hai? The value of x as 2, hame value of polynomial 0 de raha hai. Value of x as minus 3, value of the polynomial 0 de raha hai. But this is not 0. Ye 0 nahi deta hai. तो डू यू थिंक आपको लग रहा है क्या कि 2 और 3 माइनस 3 के अलावा कोई और वैल्यूज x के ये पॉलिनोमियल्स का वैल्यू 0 बना देगा? डू यू थिंक, आपको मैंने इसलिए एक्सप्रेशन लिख कर दिया कि इस एक्सप्रेशन में आपने x का वैल्यू 2 रखा तो वी गॉट इट 0, या माइनस 3 रखा तो भी 0 मिल रहा है. 0 माइनस 2 3 और 2 के अलावा कोई भी आप नंबर रखेंगे तो इस एक्सप्रेशन का वैल्यू जो है वो कभी 0 होगा नहीं होगा, क्योंकि इट इज दिस फैक्टर. देखिए ना, x इक्वल टू 2 में व्हाट डज दिस रिड्यूस टू, ये क्या बन जाता है, 2 माइनस 2 0, 0 मल्टीप्लाइड बाय एनी नंबर इज 0. वैसे ही 3 रखेंगे हम, माइनस 3 रखेंगे तो माइनस 3 प्लस 3 इज 0. तो ये दो के नंबर के अलावा कोई भी नंबर आप यूज करेंगे तो कभी भी इट विल नेवर बी 0. तो आपको क्या हम समझ पा रहे हैं इसमें कि हमारे पास कुछ कुछ वैल्यूज ऑफ x है जिसके जो हम सब्स्टिट्यूट करेंगे इस x के जगह उस एक्सप्रेशन में, वो एक्सप्रेशन हमें पॉलिनोमियल का वैल्यूज जो है हमें 0 देता है. फॉर एग्जांपल ये वाला एग्जांपल में हमारे पास, अगेन ये किस फॉर्म में लिखी हूँ मैं, ये वाला पॉलिनोमियल फैक्टर फॉर्म में लिखी हूँ. फैक्टर फॉर्म मतलब मैंने ये एक फैक्टराइज किया है, दिस इज x प्लस 3 और ये x स्क्वायर माइनस 1. और अगर आप इसको ध्यान से देखेंगे तो आपको दिखेगा कि x माइनस 1 को हम दो और फैक्टर्स हम ब्रेक कर सकते हैं, इट इज x माइनस 1 और x प्लस 1. तो इस तरह से हमारे पास कितने फैक्टर्स हो गए, 3 फैक्टर्स हो गए. हेलो, यस मैम. नाउ इसमें अब आप देख के बताइए मुझे कौन सा ऐसा वैल्यू ऑफ x है जिसको यूज करूंगी तो ये पूरा वैल्यू 0 हो जाएगा. आप देख पा रहे हैं हमने कैसे किया, यहाँ पे x माइनस 2 और x प्लस 3 है तो मैंने क्या लिया है, x का वैल्यू 2 लिया है, दैट इज x माइनस 2 की जगह x इज इक्वल टू 2 लिया है, तो ये 2 माइनस 2 0 बनाता है. ऐसे ही यहाँ x प्लस 3 है, x प्लस 3 फॉर x माइनस 3, x की जगह हम माइनस 3 लिखा है तो वो वैल्यू 0 है. वैसे अगर हमने x प्लस 3 यहाँ दिख रहा है आपको तो वही
माइनस थ्री अगर आप यूज करोगे तो वॉट वी गेट इज ये जीरो हो जाएगा, ये एक्सप्रेशन का वैल्यू जीरो हो जाएगा ना, बाकी जो भी रहेगा, जो भी वैल्यू रहेगा दैट इज इमेटीरियल बिकॉज प्रोडक्ट फाइनली क्या होगा इसका, जीरो. वैसे ही दूसरा एक वैल्यू ले लेते हैं पी ऑफ एक्स प्लस वन फैक्टर को कॉन्सेंट्रेट करें, एक्स को हम कौन से वैल्यू से रिप्लेस करने से ये जीरो हो जाएगा, वन एक्स प्लस वन, एक्स माइनस वन है ना, एक्स को अगर हम वन से रिप्लेस करेंगे तो वन माइनस वन जीरो हो जाएगा. तो हमने क्या लिया, एक्स का वैल्यू वन लिया है, तो वन लेने से हमारे पास क्या मिलेगा, फोर मल्टीप्लाइड बाय जीरो मल्टीप्लाइड बाय टू विच इज ऑल्सो अ जीरो. और ऐसा एक और एक्सप्रेशन है दैट इज एक और फैक्टर एक्स प्लस वन, इसको कौन से वैल्यू से एक्स से सब्स्टिट्यूट करेंगे तो हमें इसका वैल्यू जीरो देगा, कोई गेस कर सकते हैं मैम आप, पी ऑफ देखिए इसको हमें जीरो बनाना है तो हमें एक्स का कौन सा वैल्यू लेना चाहिए, माइनस वन. देखिए माइनस वन और प्लस वन कितना हो जाएगा, जीरो जीरो, तो ये वैल्यू भी जीरो हो जाएगा. इसके अलावा आप कोई भी वैल्यूज लो, एनी वैल्यू दैट यू टेक, आप जीरो ही ले लीजिए, जीरो लोगे तो क्या मिलेगा आपको, ये जीरो हो जाएगा, जीरो प्लस थ्री थ्री हो जाएगा एंड माइनस वन हो जाएगा दूसरा एंड प्लस वन विच विल नॉट बी अ जीरो. तो इसका मतलब क्या है, व्हाट आर वी डिस्कसिंग, दिस इज व्हाट आई सेड आई एम डिस्कसिंग अ वेरी इंपॉर्टेंट थ्योरम. ये है कि अगर कोई पॉलिनोमियल में हमारे पास उस पॉलिनोमियल में एक्स अगर रिप्लेस करेंगे ए से कोई एक नंबर से, कोई एक रियल नंबर से, और उस पॉलिनोमियल का वैल्यू जीरो बना देता है, देन ए इज द जीरो ऑफ द पॉलिनोमियल. एक न्यू टर्म सुन रहे हैं बच्चों, ये जीरो ऑफ द पॉलिनोमियल, व्हाट इज जीरो ऑफ ए पॉलिनोमियल, अ नंबर विच रिड्यूस, एक वो ये वो नंबर है जो पॉलिनोमियल का वैल्यू को रिड्यूस है. पी ए इक्वल टू जीरो का मतलब है कि वैल्यू ऑफ द पॉलिनोमियल, इस पॉलिनोमियल का जो वैल्यू है वो जीरो हो जाता है. तो कौन सा नंबर रहेगा जो इस पॉलिनोमियल को रिड्यूस करेगा जीरो, इट इज एक्स प्लस थ्री, कौन से वैल्यू, फॉर व्हाट वैल्यू ऑफ एक्स विल दिस बी जीरो, इजंट इट माइनस थ्री, माइनस थ्री में ये जीरो हो जाएगा. अब इसमें ये एक्स स्क्वायर प्लस वन है, एक्स स्क्वायर प्लस वन, अब हमें देखना है कि एक्स स्क्वायर प्लस वन कब जीरो होगा, एक्स स्क्वायर प्लस वन, तो एक्स स्क्वायर प्लस वन, अब आप लैंग्वेज पे स्ट्रेस करिए, देखिए स्क्वायर ऑफ कोई रियल नंबर, आप कोई भी रियल नंबर लीजिए उसको अगर आप स्क्वायर करेंगे तो वो एक पॉजिटिव नंबर मिलता है, वो एक पॉजिटिव नंबर होता है, स्क्वायर ऑफ एनी रियल नंबर इज पॉजिटिव, और पॉजिटिव के साथ अगर वन और पॉजिटिव ऐड कर दें हम, प्लस वन, हमने एक और पॉजिटिव नंबर ऐड कर दिया, क्या उसका वैल्यू कभी जीरो हो सकता है क्या, इट कैन नेवर बी जीरो. मैम जब बच्चे इस तरह के प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं तो ऐसे कौन कौन सी गलतियां हैं जो बच्चे अक्सर कर जाते हैं. ये एक्चुअली क्या है, आप लोग फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन सोचते हैं, आप फॉर्मूला को अपनी लैंग्वेज में इंटरप्रेट करिए. जैसे मैंने अभी तक आपको क्या कहा कि आप हमें, हम क्या ढूंढ रहे हैं, एक ऐसी वैल्यू ऑफ एक्स जिससे ये पॉलिनोमियल का वैल्यू पूरा जीरो रिड्यूस हो जाए. ठीक है, तो अभी मैंने इस एक्सप्रेशन को फैक्टर फॉर्म में दिया, फैक्टर फॉर्म मतलब मल्टीपल फॉर्म में, या तो एक्स प्लस थ्री इज मल्टीप्लाइड टू दूसरा एक फैक्टर एक्स स्क्वायर प्लस वन. सो दो मल्टीपल है, दो टाइप के नंबर्स है, दो नंबर्स को मल्टीप्लाई करके कुछ वैल्यू आना चाहिए. तो ये दो नंबर्स का मल्टीप्लीकेशन जीरो कब होगा, ये आप लोग सोचिए बच्चों, ये दो नंबर्स का वैल्यू जीरो कब हो सकता है. एक वैल्यू जीरो तब होगा अगर एक्स प्लस थ्री हमारा जीरो है, एक फैक्टर एक्स प्लस थ्री इक्वल टू जीरो, ये एक इक्वेशन नहीं है बच्चों. हम मैंने क्या लिखा है कि ये एक्स प्लस थ्री, लेट मी राइट इट इन द वर्ड फॉर्म, इज जीरो, ये मैं लिखना चाह रही, दैट इज वैल्यू ऑफ एक्स प्लस थ्री जो है वो जीरो है. तो वो x प्लस थ्री कौन से वैल्यू ऑफ x के जीरो होगा, ये x को क्या लिखेंगे तो हम उन दोनों नंबर थ्री और किस नंबर को ऐड करके हमें जीरो मिलेगा, माइनस थ्री, मल्टीप्लाई एडिटिव इनवर्स, ये हम छोटे क्लास से पढ़ते हैं. एडिटिव इनवर्स मतलब उस नेगेटिव, उस नंबर का नेगेटिव नंबर, तो वो क्या नंबर है, माइनस थ्री. तो माइनस थ्री अगर हमने x की जगह यूज किया तो ये x प्लस थ्री पूरा ही जीरो हो जाएगा जी. जीरो के कारण आप इसके साथ कोई भी नंबर्स डालिए, जीरो मल्टीप्लाइड बाय एनी नंबर्स इज जीरो, तो एक नंबर हमारा मिल गया पी ऑफ माइनस थ्री.
अब हम दूसरा कॉन्सेंट दूसरे पॉलिनोमियल के लिए दूसरे फैक्टर के लिए हम कॉन्सेंट्रेट करते हैं, ठीक है। अब दूसरा कौन सा फैक्टर है अपने पास, मेरे पास दूसरा क्या फैक्टर है, एक्स स्क्वायर प्लस वन। अब ये कब जीरो इज जीरो, ये कब जीरो होगा ये हमें देखना है। दैट इज हमें एक्स का ऐसा वैल्यू देखें जिसको हमें स्क्वायर करना है पहले, उसके बाद उसके साथ वन ऐड करना है, प्लस वन वैन ऐड करना है, मतलब और उसको पॉजिटिव तरफ लेकर जा रहे हैं, और उसका वैल्यू क्या आना चाहिए, जीरो आना चाहिए। अगर वैल्यू जीरो आना है तो ये जो क्वांटिटी प्लस वन के साथ जो ऐड करेंगे, वन के साथ क्या ऐड करने से हमें जीरो मिलेगा, माइनस वन, ठीक है। तो माइनस वन कैसे मिल सकता है एक्स स्क्वायर के साथ, आप देखें ना, स्क्वायर ऑफ कोई भी नंबर, कोई रियल नंबर लीजिए, कौन सा रियल नंबर, मैं टू ले रही हूं, टू का स्क्वायर क्या होता है, पॉजिटिव होता है, माइनस टू का स्क्वायर क्या होगा, वो भी पॉजिटिव रहेगा, क्यूब रूट ऑफ स्क्वायर ऑफ क्यू, दिस विल ऑल्सो बी थ्री, ये सारा जो है पॉजिटिव ही रहेगा, पॉजिटिव ही रहेगा, तो कभी भी हमें नेगेटिव नहीं मिलेगा, गेटिंग इट। तो ये वैल्यू वैल्यू जो है, ये वाला एक्सप्रेशन पर्टिकुलरली, ये वाला एक्सप्रेशन, इट इज नॉट गोइंग टू बी जीरो, दैट इज एक्स स्क्वायर प्लस वन कैन नेवर बी जीरो। तो हमारे पास इस पॉलिनोमियल को जीरो बनाने का एक ही नंबर मिला, दैट इज माइनस थ्री। तो इस पॉलिनोमियल का जीरो क्या हुआ, माइनस थ्री इज जीरो ऑफ पॉलिनोमियल पी एक्स, जिसका हम डेफिनेशन अभी यहां लिखे। व्हाट इज जीरो ऑफ ए पॉलिनोमियल, इट इज दैट नंबर, वो एक नंबर जो पॉलिनोमियल में सब्स्टिट्यूट करेंगे तो उसका वैल्यू पॉलिनोमियल को जीरो बना देगा। तो जैसे ये पॉलिनोमियल है, इस पॉलिनोमियल में, इस पॉलिनोमियल में हमें कौन सा ऐसा वैल्यू है एक्स का जो ये पॉलिनोमियल का वैल्यू पूरा जीरो करेगा, ये ढूंढना है। तो किस फॉर्म में दिया है हमें पॉलिनोमियल, पॉलिनोमियल इज गिवन द फॉर्म ऑफ मल्टीपल, मल्टीपल मतलब फैक्टर फॉर्म में, दैट इज दो एक्सप्रेशन का मल्टीप्लीकेशन। तो दो एक्सप्रेशन का मल्टीप्लीकेशन है हमारे पास, ए एंड बी का मल्टीप्लीकेशन है, उसका आंसर क्या चाहिए हमें, जीरो चाहिए। तो व्हाट डज दैट इंप्लाई, ये बताता है कि या तो ए जीरो होना चाहिए और बी जीरो, इनमें से एक जीरो तो होना चाहिए, ठीक है। तो लेट्स स्टार्ट फ्रॉम द फर्स्ट फैक्टर, एक्स माइनस टू। अब आप बताइए एक्स माइनस टू कब जीरो हो सकता है, एक्स माइनस टू ये कब जीरो हो सकता है, व्हेन द वैल्यू ऑफ एक्स विल बी प्लस टू, प्लस टू, दैट्स इट। तो आप इस पॉलिनोमियल का वैल्यू एट टू रखिए, देखिए क्या मिलेगा आपको, ये ऑटोमेटिकली टू माइनस टू जीरो हो जाएगा, उसके साथ जो भी है लेट इट बी लाइक दैट, ये हमें इससे मतलब नहीं है, बट एक तो फैक्टर, एक वैल्यू तो जीरो हो गया, yeah. इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका व्हाट विल द आंसर ऑफ दिस बी, जीरो। तो हमें एक वैल्यू मिल गया टू, बिकॉज पी ऑफ टू इज रिड्यूस टू जीरो। नाउ दूसरा फैक्टर, दैट इज ये हमने सोचा कि ये ए है, नाउ बी जीरो, दैट इज एक्स स्क्वायर प्लस टू इज जीरो, एक्स स्क्वायर प्लस टू जीरो। अब आप बताइए टू के साथ, प्लस टू के साथ हमें ऐड करना है स्क्वायर ऑफ कोई रियल नंबर, स्क्वायर ऑफ कोई रियल नंबर, अभी डिस्कस किया स्क्वायर ऑफ कोई रियल नंबर कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकता है, उसके साथ आपने प्लस टू और ऐड कर दिया, तो ये जीरो की तरफ कभी जाएगा ही नहीं, इसका वैल्यू कभी जीरो हो ही नहीं सकता है, yeah. तो इसका मतलब एक्स स्क्वायर प्लस टू इज ऑल्सो, एक्स स्क्वायर प्लस टू विल नेवर बी इक्वल टू जीरो, इस पॉलिनोमियल के कितने जीरो हुए, देयरफॉर टू इज द ओनली जीरो, एक ही जीरो ऑफ दिस पॉलिनोमियल पी एक्स, गेटिंग इट, एक ही जीरो मिला अपने को इस पॉलिनोमियल का, और कोई भी ऑफकोर्स viewers, we are having this particular session of mathematics. के बताइए, can you quickly tell me? अब एक again यहाँ पे भी factors कितने हैं? एक ये factor है, क्या हम इसको break कर सकते हैं? क्या हो रहा है, internet unstable क्यों आ रहा है? I have no idea. Clear हो ना मेरी voice? Yes, ma'am, it's clear. It's audible. We are left by the last 5 minutes in the conversation. Okay. I can always write this as x minus then and x plus root 2. तो अब आप देखिए कौन कौन से फैक्टर्स हैं, आप x के जगह 3x माइनस 3x माइनस 2 को आप इक्वेट करके देखिए जीरो, तो x इज इक्वल टू 2 ऑन 3, इसका वैल्यू क्या हो जाएगा, देखिए 3 मल्टीप्लाइड बाय 2 ऑन 3 माइनस 2, एंड दिस इज 2 ऑन 3 का स्क्वायर इज 4 ऑन 9 माइनस 2। अब इस नंबर का
इसका सिंप्लीफिकेशन देखिए क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा ना जीरो, ये हो जाएगा ना जीरो, जी दिस गेट्स कैंसिल विद दिस थ्री, ये थ्री कैंसिल हो जाएगा आपस में, बचेगा टू, टू माइनस टू इज अ जीरो, सो वैल्यू ऑफ दिस इज जीरो. वैसे ही पी ऑफ रूट टू देखें हम, पी ऑफ रूट टू क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा थ्री रूट टू माइनस टू, और अब क्या होगा, रूट टू का स्क्वायर इज टू, टू माइनस टू वॉट इज इट्स वैल्यू, जीरो, इसका वैल्यू जीरो है जी. यस, सो वी फाइंड दैट p of root 2 is also 0. अब p of minus root 2 देख लेते हैं अपन. What is p of minus root 2? Minus 3 root 2 minus 2 minus root 2 का square, that is again 2 minus 2. ये भी value 0 हो रहा है. So what is the conclusion? यहाँ कितने values हमें 0 दे रहा है? It is, कौन कौन से values हमें 0 दे रहा है? 2 on 3, एक number हुआ. दूसरा नंबर है रूट टू एंड माइनस रूट टू, दे आर द जीरोस, तीन जीरोस मिले हमें इस पॉलिनोमियल में, जीरोस ऑफ पी एक्स, इस पर्टिकुलर पॉलिनोमियल का थ्री जीरोस. तो व्हाट इज दैट इंफॉर्मेशन दैट वी हैव, हमने हर पॉलिनोमियल को फैक्टराइज किया है. तो इसमें एक फैक्टर था और ये एक्स स्क्वायर माइनस टू कंबाइंड दिख रहा है, बट एक्चुअली ये एक्स माइनस रूट टू और एक्स प्लस रूट टू है. ये तीन फैक्टर्स, और तीनों फैक्टर्स ऐसे हैं, तीनों लीनियर, लीनियर मतलब डिग्री वन, ये हमने फर्स्ट क्लास में किया था, तीनों डिग्री वन पॉलिनोमियल है. तो तीन लीनियर पॉलिनोमियल्स के जो वैल्यू जीरो होते हैं, उतने नंबर ऑफ जीरोस मिलेंगे. तो एंड मैम, ड्यू टू पॉजिटिव ऑफ टाइम मैम, आई विल हैव टू रिक्वेस्ट यू टू प्लीज कंक्लूड योर वर्ड्स, वी माइट टेक वन लास्ट प्रॉब्लम फॉर द प्रोग्राम. सो लेट मी टेक अप दिस वन लास्ट थिंग, दैट इज इफ यू हैव the value of the polynomial, that is, now one more, so what we have discussed is, if p of a reduces it to zero, then x minus a is one of the factor, that is, you can factorize a polynomial, ab ulta bol rahi, you can factorize a polynomial, fine. Now we have one more thing that is known as remainder theorem. What is remainder? What you do is, put the value of x in this, x square by x square plus 5x plus 6. इसमें x का value minus 1 डालना है, तो we get the value as 12, which is not 0. इसका मतलब x plus 1 is not a factor. Not a factor मतलब x plus 1, x square plus 5x plus 6 को divide नहीं करेगा. In that case, 12 is the remainder. आप ये check कर सकते हैं with ordinary division. X square plus 5x plus 6 को अगर आपने x plus 1 से divide किया, how do we divide long division, बच्चों आप लोगों को ये idea होना चाहिए. We have x square plus x, subtract करेंगे तो you get 4x plus 6 and then plus 4, we have 4x plus 4, we have, I think I made a mistake in this, इसका calculation 2 है, तो 2 होगा, this is 2, this is remainder जो है, x plus 1 को when you divide it by x plus 4, we get the answer as. तो ये जो 2 है देख लीजिए, x इज इक्वल टू माइनस 1, दिस विल बिकम 1, माइनस 5 प्लस 6, तो 7 माइनस 2, इट इज 2, नॉट 12, 12 नहीं है, इट इज 2. सो p ऑफ माइनस 1 जो वैल्यू है, विच इज नॉट 0, इज द रिमाइंडर व्हेन x प्लस 1, x स्क्वायर प्लस 5x प्लस 6 इज डिवाइडेड बाय x प्लस 1. तो हम दो चीज कर सकते हैं, एक तो फैक्टराइज कर सकते हैं, दूसरा उसका रिमाइंडर निकाल सकते हैं. फैक्टराइज करने के लिए यू जस्ट फाइंड आउट वो जीरो होता है कि नहीं पॉलिनोमियल, अगर जीरो नहीं है तो क्या नंबर है, दैट इज द रिमाइंडर ऑफ दैट पॉलिनोमियल, इज दैट क्लियर? ऑफ कोर्स, टाइम है तो मैं और डिस्कस करें. मैम आई एम सो सॉरी बट वी विल हैव टू रैप इट अप हियर इटसेल्फ. थैंक यू सो मच मैम for sharing this detailed description of the polynomials part 3. And viewers, as mentioned earlier in the program, that we have already conducted part 1 and part 2 of this particular topic, so you can watch all the three sessions on NCERT official. Thank you so much Beena ma'am for connecting with us in the program. Thank you all my learners. Thank you to all the viewers who have connected with NCERT for this particular live interactive telecast of mathematics. And before wrapping up this session, here is an important piece of information for all of you regarding the availability of NCERT textbooks. So as you all know that NCERT textbooks for the academic year 2023-2024, they are available all across the country, and you may purchase them directly from the different sales counters of NCERT that are located within the country.
Also, you can place an order online for NCERT textbooks, and the textbooks will be delivered at your doorstep with no extra delivery charges. In case, if you would like to download the soft copy or the PDF version of NCERT textbooks, then it can be done through Diksha platform, e-Parshala website or NCERT's mobile application. To explore more about the availability of NCERT textbooks or either about authorized vendors, feel free to explore the website of NCERT, that is www.ncert.nic.in. Thank you once again for connecting with us, and stay tuned because next up we have our session of social science geography for all class 9 students. The topic that we are going to discuss is drainage. So to know more about drainage, keep connected and keep watching NCERT official. Namaskar.